ज़रूर ये जो कुरान करीम के आवाज़ में सूरे बकरे में आता है तीसरे रुकू में कि आदम अलैहिस्सलाम को शैतान ने और घलाया और वो उस मुकाम से निकल आए में माकानाफी है और फिर लताल अज़रायत पढ़े ना पूरी आजे अब मैं रखी हुई उली रखी हुई जी हाँ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم وقلنا يا ادم اسكن انت وزوجك الجنه جنته وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقرب هذه الشجره فتكونا من الظالمين فذلهم الشيطان عنها فاخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض لكم في الارض مستقر ومتاع لاهين فتلقى ادم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم

नबी के माहौल में जो जमात तैयार होती है, एक में एक तो जन्नत से बा का सबूर है ना जी वो नहीं वो तो यहाँ हो नहीं सकता नहीं तो फिर जो भी जन्नत है वो जन्नत अर्जी नहीं है जी वो जन्नत है जिससे जन्नत समावि पैदा होती है और वो अल्लाह ताला की रजा के दायरे में रहना है और यही मजमून है शजर तय्यबा और शाजर खबीसा का जो आपने सवाल उठाया है या मैं इसकी तफसील में पहले बारहा मुख सवाल जवाब में बयान कर चुका हूं इसमें सिर्फ इशारा कर रहा हूँ जो सवाल आपने उठाया है उसकी तरफ आते हुए मैं बता तो दिलाना चाहता हूँ कि इसका जवाब उसी आयत के अंदर मौजूद है जहां एहबित फरमाया गया है एहबता नहीं फरमाया गया गलती सारी कौम की तो बी गई थी वो कौम जो खुदा तला की रजा के दायरे से बाहर आ जाए गलतियों के नतीजे में उस वो कौम अपनी जन्नत को खो देती है यानी वो आसमानी जन्नत जो यहां से अमाल से बनती है अगर यहाँ उसके उसके अंदर अमन हो तो तभी वो आसमानी जन्नत अमन कहलाएगी ना तो जब भी इंसान शरीयत के की हदूद से बाहर निकल जाता है बहसीत कौम वहीं से उसकी जहन्नम शुरू हो जाती है और सारी मजाहब की तमाम मजाहब की तारीख इस पर गवाह है हाँ हम सल्ला ने जो जन्नत क़ायम फरमाई उस जन्नत से जब बाहर निकलने शुरू हुए लोग तो फिर एक वक्त आया कि एहबित मिनह जमिया का भी हुक्म जारी हो गया और उसको फैज अवज कहते हैं अंधेरों का दौर तो अगरचे आदम के ताल्लुक में यूँ मालूम होता है कि अभी बात हुई अभी एक और फैसला हो गया लेकिन दूर का मामला है इसलिए बीच के फासलों का जिक्र नहीं है इसलिए जब भी आप मुड़ के दूर के ज़माने को देखें तो आगे पीछे आने वाली बातों को यूँ ना समझने के साथ साथ एकदम हो गई है एक लम्बे जिंदगी के अरसे पर फैली हुई बातें हैं जिनका खुलासा बयान फरमा रहा है अल्लाह तला अब हजरत मूसा के नौ निशानात उस पड़ जाए आप मालूम होता है आज ये कल वो परसों वो और बात ख़त्म हो गई ये दूर की नज़र का क़ायदा है कि वो बड़ी चीज़ को भी छोटी देखती है और कुरान करीम ने इसी इंसानी फितरत के मुताबिक दूर की तारीख बार फरमाई है जो पैदाइश इंसानी का मसला है वो बहुत ही मुख्त मिट्टी से पैदा किया और मुख्तल इशारे कर दिए हैं हालांकि वो सबसे ज्यादा जमाने पर फैला हुआ है साढ़े चार अरब साल जो दुनिया के बने हैं उनमें से वो जिंदगी जो इंसान पर मुंतज हुई है उसको एक अरब साल लगा है तो एक अरब साल की कहानी अगर कर्नशी में आप पढ़ें तो आठ दस आयतों में वो बयान हो गई है ये मैं असूली बात समझा रहा हूँ कि इस पहलू से यह ना समझे कि उधर तोबा हुई उधर खुदाने का एबिन हाज मिया ये यूँ नहीं गुजरा हजरत आदम की तोबा कबूल हो गई लेकिन कौम मालूम होता है अपनी गलती पर मुसर रही है क्योंकि यहाँ एहबता नहीं फरमाया, एह तु फरमाया है और जब कौम को एक सजा मिलती है तो बसाओकात कौम के नबी उससे तकलीफ उठाता है तो ये मुराद नहीं थी कि हजरत आदम भी रजा की जन्नत से निकल गए थे एहबित मिनहा जमिया में कौमी हैसियत के अंदर जो फ़र्क पड़ा है वो उसकी तरफ इशारा है अब तुम वो कौम नहीं रही जिस कौम को अल्लाह की रजा ने हर तरह से ढांपा हो जिसको कोई ख़तरा ना हो इसलिए दुनिया में भटको और दुनिया के भी बर्दाश्त करो लेकिन याद रखो जब अगला पैगाम आएगा तो फिर तुम उस जन्नत में दोबारा दाखिल ज़रूर हो जाना इसके मान बात अगले पैगाम सही है ये इसकी मिसाल मूसा के कौम के साथ है वो, हाँ, वो, वो, वो मैं वही वो मेरे, मेरे आई थी में पहले बयान कर चुका कई दफा इसलिए मैंने छोड़ दी थी अब मूसा सलाम ने कितनी देर दस्ती की है कौम की वजह से और वो जो वादा था कि उस मुशर जगह में दाखिल हो जाओगे वो वादा टल गया तो नबी कौम के साथ दुख उठाता है बाद दफ़ा और एबिदु में नबी सिर्फ इस हद तक मराद होता है कि अमन से निकल जाओ लेकिन रजाए बारी तरह से निकलने में नबी शामिल नहीं होता ना न से रसुल्लाम के साथ जंग उहद में जो वाक पेश आए हैं वो इसकी एक मिसाल है ठीक है